दोस्तों मुझे मिल गया है सिल्वर प्ले बटन यूट्यूब वालों की तरफ से और मुझे बहुत खुशी हुई कि मुझे भी सिल्वर प्ले बटन मिल गया। लेकिन एक बात मैं सोच रहा था कि मेरा तो ऐसा कोई चैनल ही नहीं है जिसपे मुझे 1 लाख सब्सक्राइबर्स हुए हैं, तो फिर मुझे क्यों मिला सिल्वर प्ले बटन? मेरा तो एक ही चैनल है जिसपे अभी सब्सक्राइबर्स पैदा हो रहे हैं। इस बात पे बहुत हैरान हो गया मैं। फिर मैंने सोचा कि मैं इस चैनल के नाम को यूट्यूब पे सर्च करूंगा। जब मैंने इस नाम को यूट्यूब पे सर्च किया तो ये क्या, इस नाम का तो कोई चैनल है ही नहीं। ये देखकर मैं बहुत ही ज्यादा हैरान हो गया। दोस्तों जो इस बात को सुनकर हैरान हो गए हैं वो कमेंट करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं अपने रियल चैनल का सिल्वर प्ले बटन हासिल करूं।